अच्छा ये है, ঠিক আছে, থ্যাংক ইউ। খুন দে তো খুন। একটু ঝাঁকি টাকি দাও, তেল যাতে বেশি পড়ে। হ্যাঁ একটু আর একটু ঝাঁকাতে। इसका चेन से ना बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है। तो इसको रिप्लेस करने के लिए मैंने बहुत सारी कोशिश की, तो एंड पर मेरा दिमाग से टेक्निक निकला, ये है। एंड ये जो जुगाड़ बैठा है ना, तो भाई किसी भी KTM शोरूम चले जाओ, इसका सोल्यूशन नहीं मिलेगा। भैया के पास इसका सोल्यूशन है। खींचेंगे, पावर चेक करेंगे, पकड़ के बैठी हो। 4th गियर में देखते हैं 80, 82, 83 एंड 5th गियर में 90। ये देखो मिनी बाइक, हाँ उसके ऊपर से देख रहे हो भाई, एग्जॉस्ट देखो इसका क्या मस्त लग रही है। तो बच्चे का रिएक्शन देखो गाइस एक बार, है ना। हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू द अनदर वीडियो। सो गाइस आज बहुत जल्दी में हूँ, तो इसीलिए एकदम मिल रहा हूँ मोटो ब्लॉगिंग सेटअप पर। कुणाल आगे कर रहे हैं वेट, लोग जा रहे हैं कृष्णनगर। एंड भाई मैं लेट हो चुका हूँ आज। आजा आजा आजा। चलो गाइस उसका आज KTM लेके जाएंगे, उससे पहले अपना लियो को छोड़ के आते इधर ही। बच्चे का रिएक्शन देखो गाइस एक बार। बहुत ही प्यारा रिएक्शन मिलते हुए इधर। हाँ बहुत प्यारा रिएक्शन मिल रहा है। एंड देख सकते हो गाइस इधर अभी तक ब्रिज कंप्लीट नहीं हुआ है ना, इतना भयंकर ट्रैफिक है इधर। एंड भाई मैं तो KTM लॉन्ग राइड बोल सकते हो, मेरे KTM के ऊपर आज ही पहला है। सो इससे पहले थोड़ी बहुत चलाया था, लेकिन भाई इतना ट्रैफिक था ना, अभी से हाथ दुख रहा है। एंड पीछे बैठा है कुणाल, मुझे पता है ये साला बाइक नहीं चलाएगा। बाइक लाते ही मेरे को हैंड ओवर कर दिया। अभी से मेरा हाथ दुख रहा है। देख रहे हो भाई, मैं पहले ही बोल रहा था ना तुम लोगों को, साला गाड़ी नहीं चलाएगा। इसको भूख हमेशा लगे ही रहते हैं, इसको थोड़ा पिला देते हैं। खून दे दो खून। একটু ঝাঁকি টাকি দাও, তেল যাতে বেশি পড়ে। হ্যাঁ একটু আর একটু ঝাঁকাতে। एंड इधर देख सकते हो गाइस मोस्ट ब्यूटीफुल क्रश। बाइक का एग्जॉस्ट का साउंड बहुत अच्छा लगता है, लेकिन भाई जब किसी दूसरे जगह से ना साउंड आती है ना, कुछ और साउंड आती है ना एग्जॉस्ट के अलावा, तो भाई वो साउंड दिल पे लगती है। एंड चलो अभी हम लोग जा रहे हैं कृष्णनगर। सो बाइक का काम करने के लिए मज़ा आ रहा है गाइस KTM चलाने में अभी, लेकिन भाई ट्रैफिक में बहुत दिक्कत होता है। राइट हैंड में इतना ज़्यादा प्रेशर आता है ना। व्यू देखो रोड का, व्यू क्या मस्त लग रहा है। बहुत दिन बाद आ रहा हूँ इस रोड पर, मस्त लग रहा है व्यू अभी दिखने में। एंड ये देखो भाई 6 गियर 125 सीसी की इंजन के अंदर, शायद एक इकलौता बाइक है जिसमें 6 गियर आता है 125 सीसी का इंजन के साथ। तो अभी पहुँच चुके हम लोग कृष्णनगर है। फुल ये देखो, ये वाला टनल कब बना? স্যার এখানে ইভেল লিটল কাস্টমটা কোথায়? আচ্ছা এইদিকে, ঠিক আছে, থ্যাংক ইউ। चलो चलो। भैया ने बंद कर दिया था शॉप।
इसका चेन से ना बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है, तो अभी ये सही कराते हैं। एंड भैया ने तो शॉप बंद कर दिया था, फिर से अभी खोला है। सो चलो, क्योंकि हम लोग गाइस कॉल करके आए थे एंड बहुत दूर से आए थे ना, सो चलो इतना तो बनता है। सो गाइस देख सकते हो अभी बाइक का काम शुरू हो चुका है। एंड देखो इसका चेन से बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है ना, तो इसीलिए इधर काम कराने आए हो। एंड भैया ने बोल दिया मैं एक बार काम करके दूंगा ना, तो दोबारा उस काम को कराने की ज़रूरत नहीं है। सो चलो देखते हैं एंड करते हैं अभी सही। वो क्यों होता है, ये पाउडर कोटेड च्युइंगम, इसको कहते हैं पाउडर कोटेड, ठीक है। तो इसका चेन का स्लैकनेस मतलब ये जो लूजिंग पोजीशन 0.5 से 0.7 तक इसके रहना चाहिए। तो इसे रहने की वजह से इस पर कोई भी ओबलिंग रूट कंडीशन पर अगर ये राइड करेगा कोई भी बंदा, तो ऐसा घटिया नॉइस पैदा होता है। और ये घटिया नॉइस पैदा होने का एक रीज़न है, कंपनी का जो डिज़ाइनर है वो घटिया डिज़ाइनर है। अच्छा, तो इसलिए ये वाला स्लाइडर उसने मेकिंग किया, जो बहुत स्टीप होने के द्वारा ये जब इसके तरफ साइड पर भी रहता है तो भी देखो इसका साउंड टक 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 ऐसा नॉइस पैदा होता है। ठीक है, समझ गया। तो इसको रिप्लेस करने के लिए मैंने बहुत सारी कोशिश की, तो एंड पर मेरा दिमाग से टेक्निक निकला, ये है एक्टिवा एविएटर जितने सारे पोस्ट बेल्टेड स्कूटर है उसका फेंके दिए हुए गए बेल्ट, ये फ्री में मिलता है। तो इसका देखो वी टाइप बेल्ट कहते हैं, इसका टीथ ऊपर की तरफ रहता है। इसको हम इधर से काट के, इसको हम काटर के द्वारा इसको हम सबसे पहले काट करेंगे। कट करने के बाद इसको ये प्लेन साइड को ये पाउडर पूरे स्विंग आर्म से ये जितना इसका लेंथ है इसी के लेंथ के अनुसार और पीछे की तरफ थोड़ा सा बढ़ा देंगे, क्योंकि चेन इधर भी जब लूज हो जाता है तो बेन की तरफ भी टच होता है। तो इसके साथ और इसको मूव करके इसके साथ सेटिंग कर दूंगा। और ये स्लाइडर का ऊपर का जो पोजीशन है इसको हम थोड़ा सा काट कर देंगे इधर से, क्योंकि अगर इसको टोटली हटा दी गई तो क्या होगा, इसका जो फेंडर का ये चेन कवर का जो लॉक नट एरिया है वो हम दोबारा नहीं सेटिंग कर पाएंगे। तो इसलिए हमको थोड़ा बहुत मॉडिफाई करने के वक्त पर हमको ध्यान में रखना चाहिए। तो क्या हमको करना चाहिए, तो इस पोजीशन को हमको सेटिंग करके इस साइड से इसको काट देना चाहिए। देखिए कट गया, ये अब काट गया, इसको हम अब फेंक देंगे, इसका कोई काम नहीं। तो अब हम इसको इसी तरफ से और इस साइड से इतना पोजीशन तक हमको इसको काट करके इसको अच्छी तरह से वॉश करके, क्योंकि क्लीन नहीं करूँगा तो धूल मिट्टी ग्रीस होने की वजह से जो एडेसिव हम इस पर सेटिंग करेंगे वो नहीं सही तरह से नहीं सेटिंग होगा, तो ये खुल जाने का चांसेस रहेगा। तो मैंने क्या एडेसिव के बारे में बताया था, बॉन्ड टाइप, ठीक है, ये दोनों को रेड बॉन्ड टाइप इंस्टेंट एडेसिव जो 5 मिनट्स के अंदर इसको सेटिंग होता है। तो ये वाला एडेसिव आप मार्केट से परचेज करें, कोई भी हार्डवेयर की दुकान से आपको मिल जाएगा, छोटा वाला ट्यूब बड़ा वाला ट्यूब 295 245 से प्राइस है। तो इसको हमको लगाने के वक्त पर हमको ध्यान में रखना चाहिए, थोड़ा सा ये वाला धूल मिट्टी ये नहीं रहना चाहिए, ठीक है। तो इसलिए हमको थोड़ा बहुत डीजल का सहारा लेना पड़ेगा, क्लीन अच्छी तरह से हो। सबका अपना अपना प्यारी सी बाइक है, उसे क्लीन आप खुद को ही करना पड़ेगा। तो मेरे पास आया तो मैं अच्छी तरह से इसको मेरा बाइक समझ कर क्लीन कर रहा है। तो चलो अभी गम से इसको एकदम पूरा सेट कर देंगे, परमानेंटली सेट हो जाएगा अभी। तो सेटिंग करने के वक्त पर आपको एक चीज़ ध्यान में रखना चाहिए, ये पूरा का पूरा आपको सेटिंग एडेसिव को लगाना मत, क्योंकि सबसे पहले ऊपर की तरफ को आपको सेटिंग करके थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि अगर ऊपर वाला पूरा सेट हो जाएगा तो आपको निश्चिंत पर आप टोटली नीचे को सेटिंग कर पाओगे। तो ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। हाथ से सेटिंग करो, हाथ को ऑब्वियसली पोंछ लेना चाहिए काम होने के वक्त पर ही, तो हाथ में लग जाएगा तो पूरा दिन में नहीं उठेगा। ये अपने आप केमिकल रिएक्शन होगा और ये हीट इंड्यूस होगा इस पर। अच्छा, आपको दिखेगा धुआं दिखेगा कभी कभी। ये देखो इसे काला डिस्कलर हो रहा है, देखो व्हाइट कलर हो रहा है। हाँ व्हाइट हो गया अभी तो। ये फाइबर की तरफ हो जाएगा। तो एक बार ये सेटिंग हो जाएगा तो इस दोबारा नहीं ओपन होगा, इसे आप चाहोगे भी तो आप ओपन नहीं कर पाओगे। ये इतना खतरनाक, बहुत डेंजरस तो हम छोड़ रहे हैं। देखो एकदम 1 मिनट के अंदर अंदर ये देखो ये सेटिंग हो गया, पूरा सेट हो गया। हाँ पूरा सेट वाला है, कोई बात नहीं। अब ऊपर वाला पूरा टाइट हो गया, देखो। हाँ और भी टाइट हो जाएगा थोड़ी देर के बाद, लेकिन गर्म हो चुका है अभी। हाँ इधर हीट इंड्यूस होगा, मैंने पहले ही बोला था। अब इसको हम टोटली इधर दूर लगा के छोड़ देंगे और
अपने हाथ के साथ 1-2 मिनट के लिए पकड़ के रखेंगे। सो अभी हो गया चेन का काम, तो अभी हो गया चेन का, फिर हम सेटिंग कर देंगे जैसे का जैसा, वैसे का वैसा। बस इतना? हाँ बस यही? इतना। अच्छा। एंड ये जो जुगाड़ बैठा है ना, तो भाई किसी भी KTM शोरूम चले जाओ, इसका सलूशन नहीं मिलेगा, भैया के पास इसका सलूशन है। अच्छा, सो चलो भैया अभी दे रहा है गियर ऑयल। 11 का मतलब ऐसे ही 90 और सामने होगा। हो गया। एंड चलो गाइस, अभी तो बाइक का काम हो चुका है ना, अभी भैया चेक कर रहे हैं इसका भी चेन से साउंड आता है क्या। एंड गाइस ये देखो, एक बहुत प्यारी चीज़ देखो, ये देखो मिनी बाइक। हाँ, उसके ऊपर से देख रहे हो भाई, एग्जॉस्ट देखो इसका क्या मस्त लग रही है। तो ये भैया की है, जो शॉप की ओनर है, तो उनकी ये बाइक। सो चलो गाइस, अभी बाइक का तो काम हो चुका है। एंड चलो अभी भैया से कुछ इसको राइड करने के बाद जो चेन का स्लैशनेस लॉस रहता है, इधर आ जाओ, मैं लाइव दिखा रहा हूँ आप लोगों को। अब देखो चेन, ये जो मैंने डाली एक्टिवा का जो ड्राइव बेल्ट, ये देखो इसके साथ सेटिंग होगा बहुत ओबलिंग रास्ते पर, तो इस पे नॉइस नहीं आएगा। तो लेकिन क्या होगा, इस चेन का अंदर खाट हो गया, इसको जो लिंक होता है ना, लिंक जैम होने के द्वारा जब भी छोटा ड्राइव पॉकेट से गुजरता है तो एक कट ऐसा नॉइस दे रहा है, जिसका मतलब ड्राइव जो लिंक जैम हो गया उसको हमको हटाना पड़ेगा, लिंक प्लग कर देंगे। अदरवाइज अगर कस्टमर चाहे तो रिप्लेस भी कर सकते हैं टोटली। और फ्रंट ड्राइव पॉकेट का जो कीज है ना, वो थोड़ा सा बेंड हो गया, उसको भी चेंज करना पड़ेगा उसको। और ये जो परमानेंट मैंने स्लाइडर कर दी, ये परमानेंट रहेगा जब तक ये बाइक का ओनर जब तक सेल ना कर देंगे, तो अब तक ये सेटिंग होकर रहेगा। ये गारंटी के साथ मैं ये काम करता हूँ। और जितने सारे बाइक में मैंने इसको सेटिंग की, वो अभी भी चल रहा है, तो टेंशन नहीं, कोई भी बात नहीं। आप भी अगर आपको नॉइस हो, ये वीडियो देख के आप भी आ सकते हो कर लो। अगर मेरे पास आओ तो मैं भी कर दूंगा, तो चार्जेस ज़्यादा लगेगा ये नहीं, डिस्काउंट देना पड़ेगा अगर वीडियो देख कर। क्योंकि मेरा हाथ को देखो कैसा कंडीशन हो गया। हाँ, तो भैया का तुम एक बार अपना लोकेशन भी बता दो। लोकेशन का मतलब ऑपरेशन थिएटर कृष्णनगर का सर्च करोगे डोमेन पर आ जाएगा। लेकिन अगर नहीं भी आएगा तो कृष्णनगर का फेमस कृष्णनगर गवर्नमेंट कॉलेज है, कृष्णनगर गवर्नमेंट कॉलेज सरकारी महाविद्यालय, उधर आके कोई भी किसी भी बंदे से अवेलेबल कस्टम यानी राजदीप सरकार, लिटिल भाई, ऑपरेशन थिएटर पूछेगा तो इधर आपको कोई भी बंदा दिखा देगा। ठीक है भैया, थैंक यू। थैंक यू, फिर मिलेंगे। भाई चेन का तो सलूशन मिल चुका है, लेकिन एक नॉइज़ आ रहा है, तो भैया बोल रहे हैं वो नेक्स्ट दिन जब आएंगे तो सही कर देगा। है ना, अभी बहुत लेट हो चुका है, 3:30 बज चुका है। खींचेंगे, पावर चेक करेंगे, पकड़ के बैठी हो। भाई 3 नंबर भाई, 4th गियर में देखते हैं 80, 82, 83 एंड 5th गियर में 90, 91 एंड 6th गियर में गाइस 100 प्लस। 105, 106 देखते हैं भाई, 106 तक और नहीं चल रहे। अगर सिंगल होता ना तो भाई 115 तो मार ही देता। कोई नहीं, अच्छा परफॉर्मेंस दिया है भाई, चलो सही है। अगर चेन एकदम पूरा मक्खन की तरह हो जाएगा ना तो इसका परफॉर्मेंस भी बढ़ जाएगा। और इसका क्लच प्लेट में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम है, वो सही करने के बाद तो भाई 125 में 125 मार के ही रहेंगे। तो अभी लग रहा है ना, इसका भी सर्विस कराएंगे ना तो उसके बाद भाई ये किसी भी 125 सीसी को बीट कर सकता है। एंड 125 सीसी की सेगमेंट में भाई ये लौता बाइक है जिसका 6 गियर आता है, तो इसका एक बहुत ज़्यादा प्लस पॉइंट है। सही है। सो चलो गाइस, अभी टाइम देखो 4 बज चुका है। एंड चलो अभी थोड़ा चाय ब्रेक ले लेते। चलो है ना,
रुक जाऊँ। सो गाइस एक गलत सीन हो गया। अभी हम लोगों को जाना था भाई ताहिरपुर, तो अभी हम लोग आ चुके हैं फुलिया साइड से। सो अभी फिर से यू टर्न लेंगे और चलेंगे ताहिरपुर। इसे भी लेट हो चुका है एंड देखो अभी 4:09 हो चुका है। मैं घर से निकला हूँ भाई सुबह 4 बजे। एयरपोर्ट गया था, उधर लौटने के बाद घर आके बस नहा धो के खा के फिर से निकल चुका हूँ बाइक लेके। मेरा बाइक तो रानाघाट पर मैंने छोड़ दिया, तो मैं कुणाल का बाइक चला रहा हूँ अभी। कुणाल बैठा है मेरे पीछे। सो चलो भाई आज सारा काम कंप्लीट करके ही घर जाएंगे। एंड गोप्रो की बैटरी भी भाई ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाली है, पता नहीं कब बंद हो जाएगी। एंड चलो अभी चलते हैं घर पे एंड वीडियो करते यहीं पर एंड। सो चलो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। टाटा बाय बाय, टेक केयर एंड लव यू गाइस, टाटा।